बेसिकली यह निर्णय जो है राज्य सरकार के रिटायर्ड वैसे ऑफिशियल्स जिनकी एज 65 साल से अधिक नहीं हुई है और वो रेलवे में एंगेज हो सकते हैं वैसे कार्य में जहाँ पर कि लैंड एक्विजिशन या फॉरेस्ट से लैंड एक्विजिशन रिलेटेड प्रोजेक्ट हो। बेसिकली प्रत्येक जोन को मैक्सिमम 10 स्टाफ लेने का और कहा गया है कि आप मैक्सिमम 10 राज्य सरकार को ऐसे ऑफिसर्स ले सकते हैं जो कि या तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिटायर हुए हैं या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से रिटायर हुए हों। और यह इसलिए किया जा रहा है ताकि जो हमारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं निश्चित तौर पर उसमें लैंड एक्विजिशन का और फॉरेस्ट से कोऑर्डिनेशन का इम्पोर्टेंस होता है और इस कारण कोऑर्डिनेशन में के लिए खास करके कि कोई प्रोजेक्ट इस नाम पर डिले ना हो कि कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा है, क्योंकि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लोग या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग अपने डिपार्टमेंट को अच्छी तरह जानते हैं, क्या वहाँ का टर्म कंडीशन क्या प्रोसीजर है, उससे भली भांति वाकिफ है तो उनके एक्सपीरियंस का लाभ मिल सकेगा। ये बेसिकली कोऑर्डिनेशन के लिए है और यह अभी से जब से ये नोटिफिकेशन आया है उससे 1 साल के लिए वैलिड है और ये जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी वहीं पर लेंगे और मैक्सिमम 10 ऑफिसर्स लेने का प्रावधान है और ये बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट बेस पर होगा।